अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू दावत फ़ातिमा। तो आज हम खांसी और गले की तमाम बीमारियों के लिए हम आज मुलट्ठी का कावा बनाएंगे जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। कावा बनाने के लिए अब आप एक पतीली में 1 गिलास फुल पानी शामिल करें। अब आप इसमें छोटा सा अदरक का टुकड़ा शामिल करें और साथ ही आप एक मुलट्ठी की स्टिक शामिल कर दें। या आपको किसी भी पंसार की दुकान से इसी तरीके से ये लकड़ियों की शक्ल में मिल जाएगी। ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद होती है आपके गले और खांसी के लिए। अब हम इसमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा गुड़ शामिल करेंगे। अगर शुगर है आपको तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। 3 से 4 उबालियाँ आने तक अब इसको आप अच्छे तरीके से उबाल लें। इसे नीम गर्म ही पीना है आपको, बिल्कुल ठंडा करके कावा नहीं पीना। जज़ाकल्लाह।